तो फिर गाइस जिसको मतलब बनाने के लिए आया था फाइनली आ चुके हैं। नई स्कूटी देख सकते हो एप्रिला 125 सीसी एंड इसका देख सकते हो जो साइलेंसर है इसको यहाँ से ही खोल डाला है। इसका साउंड सबसे पहले आप लोगों को दिखाते हैं एंड इसका साउंड देखो। माफी तलाफी की काफी पर आई काम नहीं जी आप वो लेती मेरा नाम नहीं pills pop I let the weeds हे गाइस वेलकम बैक टू शानी ब्लॉग। आप लोगों फिर से एक नया वीडियो लेकर आ चुका है एंड आज का वीडियो कैसे होने वाला है मुझे भी अच्छे से पता नहीं क्योंकि कोई भी कंटेंट नहीं है। तो मैंने कल शाम को एक स्कूटी चलाया था एप्रिला 125 एंड उसका साइलेंसर जो खोल दिया विष्णुविल का बंदा है। तो उसको बोला था कि एक ब्लॉग बनाएंगे तेरे स्कूटी से क्योंकि कल शाम को बहुत ही ज़्यादा रिएक्शन मिला। तो मैंने भी सोचा कुछ कंटेंट नहीं है तो चलो एक स्कूटी के बारे में वीडियो बनाते हैं। तो मुझे अब यहाँ से घर से जाना पड़ेगा विष्णुपुली, मेरा बाइक लेके जाऊँगा। उसका बाद आप लोगों को कुछ वीडियो दिखाएंगे एंड आज संडे तो जो कुछ भी होगा आप लोगों को दिखाएंगे एंड क्या क्या करते हैं चलो फिर देखते हैं। तो गाइस आप लोग सभी ने लास्ट वाला वीडियो में बहुत अच्छा खासा प्यार मिला तो आप लोग ऐसे ही प्यार करते रहना। तो चलो फिर एंड सामने आ रहा है हम लोग का दुर्गा पूजा तो उसमें तो बहुत सारा वीडियो होगा। आप लोगों को तो पता ही है भाई बहुत सारा वीडियो बनाता है। तो चलो फिर गाइस अभी देखते हैं एंड इतना दिन से वीडियो नहीं बनाया उसका लिए भी सॉरी क्योंकि कुछ कंटेंट भी नहीं है क्या बना सब जितना कंटेंट है सब कुछ बना डाला। तो चलो फिर गाइस अभी हम लोग यहाँ से निकलते हैं। तो फिर गाइस इधर में चेक कर सकते हो पिताजी का बाइक एंड मेरा एंड बाइक का हालत भी इतना अच्छा खासा ठीक नहीं है क्योंकि बारिश दे रहा है एंड पेट्रोल भी कम है शायद। माफी तलाफी की काफी पर आई काम नहीं जी आप वो लेती मेरा नाम नहीं pills pop I let the weed smoke sometimes just talking does not make the pain go तू ही आग तू ही उस पे पड़ती बारिश मैं वो खाली हवेली जिसकी तू अकेली वारिस तू ही छाँव तू ही धूप रंगों के साथ रूप। माफी तलाफी की काफी पर आई काम नहीं जी आप तो फिर गाइस जिसको मतलब बनाने के लिए आया था फाइनली आ चुके हैं। नई स्कूटी देख सकते हो एप्रिला 125 सीसी एंड इसका देख सकते हो जो साइलेंसर है इसको यहाँ से ही खोल डाला है एंड बहुत ही खतरनाक सा साउंड आ रहा है इसका। मैं क्या बताऊँ आप लोगों को इसका साउंड सबसे पहले आप लोगों को दिखाते हैं एंड गाइस इधर पूरा टाउन पे मैं इसको स्टार्ट करने वाला हूँ एंड कोई कुछ अगर ना बोले ऐसा ही कुछ आशा करता हूँ एंड चलो फिर देखते हैं गाइस इसका साउंड देखो। तो गाइस इसका साउंड देख सकते हैं इधर भी बंद करता हूँ एंड पूरा दूर जाकर हम लोग इसको स्टार्ट करने वाले एंड गाइस और ज़्यादा यहाँ स्टार्ट नहीं करेंगे। तो चलो अभी हम लोग यहाँ से निकलते हैं एंड इसका साउंड आप लोगों को एंड रिएक्शन कैसा आता है वो सब आप लोग दिखाएंगे। तो चलो फिर गाइस इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं एंड देखते हैं। बहुत ही खतरनाक सा लाउड है इसका साउंड जो है बहुत ही लाउड है गाइस आप लोग यही बताएं। एंड सबसे पहले गाइस इस पर पेट्रोल भरना पड़ेगा 50 रुपीज़ का मैं पेट्रोल भराने वाला हूँ। तो गाइस फाइनल हो चुका है हम लोग को पेट्रोल भराना एंड अंकल के साथ बात करके भी बहुत अच्छा लगा। इसका साउंड तो देख ही सकते हो गाइस छपरी जैसा एंड हम लोग आज छपरी बन गए गाइस। तो चलो फिर गाइस अभी हम लोग यहाँ से निकलते हैं एंड जाने वाले हम लोग का टाउन में पूछते उसकी रिएक्शन किसकी रिएक्शन लेने वाले हैं हम लोग का टाउन पर। तो चलो फिर देखते हैं एंड 50 रुपये का पेट्रोल भरा के मतलब मुझे अपना साइड पे रखना है कि 50 रुपये का पेट्रोल भरा दिया मैंने। ओ भाई साहब आज लग रहा है कुछ जब भी हो चुका है तो रिएक्शन मिल रहा है गाइस बहुत तरह।
तो फिर गाइस फाइनली अपना बाइक पे आ चुके हैं एंड सब कुछ खत्म एंड जितना हो सके आप लोगों को दिखाया। तो चलो फिर अभी सोचा कि वीडियो को क्लोज करते हैं, यहीं रुक के क्लोज करते हैं क्योंकि घर पे नहीं जाऊंगा अभी। तो फिर गाइस वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट में बताना एंड जितना हो सके आप लोगों को दिखाएं एंड और एक शॉर्ट वीडियो भी मिलेगा जो अप्रैल का था एंड साउंड कैसा है गाइस आप लोग प्लीज़ बताना। एंड बहुत ही मेहनत किया आप लोगों के लिए, दूसरा का स्कूटी लेकर वीडियो बनाया क्योंकि कुछ भी कंटेंट नहीं था। तो चलो फिर गाइस आज का वीडियो यहीं क्लोज करते हैं एंड आप लोग बहुत ही ज़्यादा प्यार दिखा रहे हो, ऐसे आप लोग सपोर्ट करते रहना। एंड हम लोग का दुर्गा पूजा भी आ रहा है तो हम लोग बहुत सारा वीडियो और बनाएंगे। एंड चलो फिर गाइस आज का वीडियो यहीं क्लोज करते हैं, मिलते हैं दूसरी वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।